चेंजिंग सीजन की वजह से कफ से परेशान हो रहे हैं? ये कॉफ पीछा नहीं छोड़ रहा, गला खराब, गले में खराश, ओ गॉड इट इज सो इरिटेटिंग। द आंसर इज हेयर। आई हैव कम अप विथ 3 वेरी सिंपल होम रेमेडीज जो आपके कॉफ को यूं चुटकियों में गायब कर देंगी। हाय गाइस एंड वेलकम बैक टू ट्रांसफॉर्मिंग फीनिक्स। मैं हूं डॉक्टर नितिका, आप लोग सब मुझे जानते ही हैं और मैं इस वीडियो में आप लोगों के लिए लाई हूं एक बहुत इंपॉर्टेंट रेमेडी, योर होम रेमेडी फॉर कॉफ इन दिस सीजन। चेंजिंग सीजन की वजह से बहुत ज़्यादा कॉफ बढ़ रहा है, ड्राई कॉफ है, कॉफ विद एक्सपेक्टोरेशन है, बलगम है, चेस्ट कंजेशन है, ड्राइनेस है। डिफरेंट कॉफ्स के लिए 3 सिंपल होम रेमेडीज जो आप बहुत इफेक्टिवली अपने किचन इंग्रेडिएंट्स से बनाएंगे और बहुत इफेक्टिवली अपने कॉफ को रिड्यूस करेंगे, फैमिली के हेल्थ को प्रिजर्व करेंगे। बिफोर एनीथिंग एल्स, लेट्स गेट स्टार्टेड विद द रेमेडीज। So the first one that we are going to talk about is ginger and honey lozenges. ये lozenges आप घर में बनाएंगी, इसलिए ये 100 times more effective होने वाली हैं कॉफ को रिमूव करने में। इनको यूज कब करना है? इन लॉजेंजेस को आपने यूज करना है जब आपको खांसी के साथ कोई एक्सपेक्टोरेशन आ रहा है, बलगम आ रहा है, तो आपने जिंजर और लेमन लॉजेंजेस घर में बने हुए ये यूज करने हैं। दिन में आप इसके 3 से 4 जो टैबलेट्स होंगे वो आप ले सकते हैं, चूस के लेना है। अब इनको बनाएं कैसे? देखिए, सबसे पहले आप ले लीजिए जिंजर, उसको अच्छे से वॉश क्लीन करके पील करके उसको ग्रेट कर लीजिए। एक कद्दूकस से उसको आराम से ग्रेट करके उसको सीव में से उसका जूस निकाल लें। इस जूस को कलेक्ट करें। अब ऑन द अदर हैंड आप एक पैन में पानी लें, उसमें 1 कप शुगर इन 1 कप ऑफ वाटर डालें एंड उसको हिलाते रहें, उसको चाशनी बना लें। वो चाशनी से आप चेक करें, जैसे ही चाशनी में तार आने लग जाए, व्हेन यू स्टार्ट गेटिंग दो स्ट्रिंग्स, देन यू हैव टू टर्न ऑफ द गैस। इसमें डालें जितना जिंजर जूस आपने कलेक्ट किया है उतना ही जिंजर जूस और हनी, और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लें। अब इन लॉजेंजेस को, ये थिक पेस्ट को लॉजेंजेस में कन्वर्ट करने के लिए आप एक बटर पेपर के ऊपर स्पून से हाफ अ स्पून अमाउंट को डिफरेंट स्पेसेस में पुट अप कर लें। वो छोटे छोटे सर्कुलर फॉर्म्स बन जाएंगे। इसके ऊपर से आप थोड़ा सा पाउडर शुगर इसके ऊपर स्प्रिंकल कर सकते हैं ताकि ये चिपके ना। उसके बाद आप इसको फ्रिज में रख दें, ओपन में रख दें। ये थोड़ा ठंडा होके फ्रिज में एब्सोल्युटली हार्ड कैंडी बन जाएगा। इन कैंडीज को स्टोर करने के लिए आप एक ग्लास जार में इनको स्टोर करें और थोड़ा सा, लाइक आई सेड, शुगर पाउडर स्प्रिंकल करके स्टोर करें सो दैट दीज कैंडीज डोंट स्टिक टुगेदर। सेकेंड रेमेडी इज फॉर सोर थ्रोट। जब आपके गले में खराश है, यू डू नॉट हैव अ फुल फ्लेजेड कफ, बट आपके गले में खराश है, आपको पता है गला खराब होने वाला है, इट इज पेनफुल, इट इज सोर, तो आप क्या करें? कभी कभी ऐसा कंडीशन होता है कि आपको गल्प करने में भी दर्द होता है। सो व्हाट टू डू? दिस वेरी सिंपल टी, थ्राइस अ डे, जस्ट टेक इट एंड यू विल सी कि सोर थ्रोट एकदम से ठीक हो जाएगा। यू विल नॉट हैव टू फ्रेट ओवर कि दर्द हो रहा है, गला खराब ही हो गया। वो इट विल जस्ट रिवर्स द प्रोसेस। आपने क्या करना है? 2 कप्स ऑफ वाटर लेना है, उसमें आपने डालने हैं 3 लीव्स ऑफ तुलसी, 2 लौंग पूरा विद द फ्लोरेट, पूरा का पूरा लौंग, 2 लीव्स ऑफ दैट एंड 1 ग्रीन कार्डेमम, हरी इलायची, अ स्मॉल पीस, हाफ अ इंच पीस अदरक का, उसको ग्रेट करके। इन सभी चीज़ों को पानी में डाल के खूब उबालें। वो 2 कप्स वाटर जब 1/4 कप ऑफ वाटर रह जाए तो इसमें आप थोड़ा सा अपना एज यूजुअल चाय पत्ती, चीनी एंड मिल्क डालें और इस टी को आप लोग दिन में 2 से 3 बार पिएं एज पर योर रिक्वायरमेंट एंड यू जस्ट सी हाउ दिस टी इज गोइंग टू वर्क वंडर्स। जो तुलसी है, इट इज हैविंग एंटीवायरल प्रॉपर्टीज, लौंग इज एंटी माइक्रोबियल। कोई भी थ्रोट इन्फेक्शन होता है, इनको ये बहुत जल्दी से क्योर करते हैं। जिंजर इज ऑल्सो हैविंग एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज एंड जिंजर इम्प्रूव्स द टिश्यू अपटेक। तो वो आपके जो सोर थ्रोट होता है, उसका जो इन्फ्लेमेशन होता है, उसको रिड्यूस करने में बहुत इफेक्टिव रहता है। इफ यू टेक दिस टी ट्वाइस और थ्राइस इन अ डे, योर सोर थ्रोट इज जस्ट गोइंग टू गो अवे। आपको बिल्कुल भी कोई दिक्कत नहीं होगी एंड द प्रोसेस इज गोइंग टू गेट रिवर्स्ड।
थर्ड रेसिपी इज फॉर ड्राई कॉफ. जब कॉफ में एक्सपेक्टोरेशन नहीं आ रहा है, इट इज एब्सोल्युटली ड्राई बट इट इज लिंगरिंग देयर एंड इट इज सो इरिटेटिंग. सो व्हाट डू यू हैव टू डू? वेरी सिंपल. सबसे पहली चीज आपने क्या करना है, 1 ग्लास ल्यूकवार्म वाटर में हाफ स्पून सॉल्ट डाल के सॉल्ट वाटर गागल्स करने हैं. दिस इज द प्रीलिमिनरी स्टेज. सॉल्ट वाटर गागल्स करने के बाद आपने क्या करना है, 1 स्पून ऑफ देसी घी में यू हैव टू पुट 2 पिंचेस ऑफ ब्लैक पेपर पाउडर, काली मिर्च के पाउडर के 2 पिंचेस 1 चम्मच गरम देसी घी के अंदर डाल के. इट शुड बी ल्यूकवार्म देसी घी. डोंट eat it in the hot form, it is going to burn you, so don't do that. So lukewarm लेके उसमें pinch of काली मिर्च डाल के उसको आप खा लें. And then again the remaining part of the gargle you do after eating this kali mirch and ghee combination. Ghee and kali mirch, see why we are using this combination is because ghee is serving as a lipid vector. जो घी है वो एक लिपिड वेक्टर की तौर पे जो काली मिर्च का अपटेक है आपके टिश्यूज में उसको इम्प्रूव करता है. जो लोकल अपटेक आपके थ्रोट के सेल्स में होना चाहिए और जो आपके टिश्यूज में होना चाहिए उसको इम्प्रूव करता है और आपको क्विक रिजल्ट्स देता है. सो इसलिए घी एंड काली मिर्च इज व्हाट आई एम सजेस्टिंग. एंड व्हाट आई टोल्ड यू, द सॉल्ट वाटर गागल्स, हाउ दे हेल्प यू इज कि जो सॉल्ट वाटर गागल्स हैं, सॉल्ट वाटर होने की वजह से एक तो एंटी माइक्रोबियल इफेक्ट देता है और साथ ही साथ जो गागल्स हैं वो आपको लोकल हीटिंग इफेक्ट देते हैं, इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करते हैं, थ्रोट के सिक्रीशंस को नॉर्मलाइज करते हैं. सो ड्राई कॉफ को बहुत जल्दी और बहुत इफेक्टिवली रिड्यूस करते हैं. So do try out all these remedies and save yourself this season from cough, cold and all the associated problems. उन सबसे बचिए. Stay healthy, stay safe and do not forget to like the video, comment on the video and share your thoughts about it. मुझे बताएं if there's any specific topic that you would want to know. And also keep subscribing to my channel. Press the bell icon so that you can get all updates. Stay connected with Transforming Phoenix. Until next time, stay healthy, stay safe.